हेलो भाई लोग, जय श्री राम। तो गैस आज हमको करना थी फिर से नल फिटिंग। तो गैस हम चले गए साइट पे और साइट पे हम नल फिटिंग कर रहे थे और गैस नल फिटिंग हो ही गई थी। मतलब हम सुबह के आ गए थे तो मैंने सोचा सुबह भाई लोग हम नल फिटिंग करके आ गए थे दूसरी साइड पे, जहाँ पर हमने करी है छत में लाइट फिटिंग के डाले हैं पाइप। तो गैस हमने डाले हैं 4 BHK के फ्लैट में 2 फ्लोर के लाइट फिटिंग के डाले हैं सेकेंड फ्लोर वाली छत पे लाइट फिटिंग के पाइप। तो गाइस फटाफट से हमने डाल लिया, आप देख ही सकते होंगे प्रॉपर वे में बिल्कुल डाल दिए हैं। अब हम मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय।